अभी जो गाइज आप साउंड सुन पा रहे हैं, ये इस माइक से आप सुन पा रहे हो। ये कुछ भी बटन नहीं दबाया है। यहाँ पे है एक बटन, ये बटन को मैंने कुछ नहीं दबाया हूँ। और अभी दबा के इसका आवाज़ टेस्ट करते हैं। एक बार दबाता हूँ। फाइनली गाइज मुझे ये रहा गाइज मेरे पास ग्रेनारो का माइक। इसको हम अभी खोलेंगे, इसमें क्या क्या मिलता है। ग्रेनारो ये रहा, ये सारा कवर कुछ इस तरीके से उसका है। ये हमको मिलता है और इसके अंदर कुछ इसका डॉक्यूमेंटेशन पेपर बाद में पढ़ेंगे। वारंटी कार्ड, ये ग्रेनारो का वारंटी कार्ड इसमें है, मतलब चार्जर केबल है। ये इसका केबल है। 2 माइक चार्जिंग हो सकता है। देखो एक ही, जिसमें से 2 चार्जर और जो ये इस तरीके का 2 चार्जर मिलता है। मतलब कनेक्टर ये एक ही है और ये 2 चार्जर है। सी टाइप का चार्जर है, केबल सी टाइप केबल। बस इतना ही। ये कवर में ये था इसका पैकेज। कैसा कवर करना है, ये रहा इसका कवर। ग्रेनारो का माइक आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन तरीके से इसको कवर बना के दिया है। मतलब आपको एक एक करके भी चार्ज कर सकते हैं। मतलब इसको आप एक एक करके भी चार्ज कर सकते हैं और एक एक करके भी चार्ज कर सकते हैं अगर चाहे। ये रहा इसका माइक, ये भी रहा माइक, ये माइक, दोनों माइक है। मशीन थोड़ा सा हिल रहा है। और ये रहा मोबाइल का कनेक्टर। ये इसको आप मोबाइल में ऐसे घुसाएंगे। इसमें तो चार्जर का नहीं, सर इसमें नहीं घुसेगा। इसे घुसाएंगे और ये कनेक्टर, और इससे भी चार्जिंग करके इसको अंदर डाल के आप यहाँ डाल के इसको चार्जिंग कर सकते हैं। मतलब दोनों को यहाँ डाल दो, तीनों को यहाँ डाल दो और इसको यहाँ पे चार्ज करो। तो वो कहाँ किस तरफ, इस तरफ नहीं हुआ, मैग्नेट चार्जिंग दिया हुआ है। बस बंद करके इसका लोग भी कितना अच्छा लगता है। यहाँ पे चार्जिंग कर सकते हो और इसमें लाइट दिया है, कितना चार्ज लाइट है वगैरह वगैरह। इसको दबाएंगे और ये लाइट जलने लगा था। यहाँ पे लगाया, अंदर से लगा इसको। अब जो बोलो रिकॉर्ड होगा। अभी हम इसका माइक टेस्ट करते हैं। अभी जो गाइज आप साउंड सुन पा रहे हैं, ये इस माइक से आप सुन पा रहे हो। ये कुछ भी बटन नहीं दबाया है। यहाँ पे है एक बटन, ये बटन को मैंने कुछ नहीं दबाया हूँ। और अभी दबा के इसका आवाज़ टेस्ट करते हैं। एक बार दबाता हूँ और देखना इधर लाइट ब्लिंक करेगा। एक बार लाइट ब्लिंक किया और ये रहा कुछ इसका साउंड, उसका ऑडियो क्वालिटी। और ये ऑडियो शायद
काफ़ी अच्छा लग रहा होगा, लेकिन इतना नॉइज रिड्यूस नहीं करता है। और दूसरा बार मैं दबाता हूँ और ये रहा इसका नॉइज का रिड्यूस। 2 बार दबाने के बाद इस तरह कुछ इसका नॉइज रिड्यूस करता है। और इसको हम अभी 3 बार दबाएंगे। 3 बार दबाने के बाद थोड़ा रुक जाएंगे, इसका नॉइज कितना रिड्यूस करता है कि नहीं। तो अभी हम 3 बार दबाते हैं। 3 बार हमने दबा दिया और अभी इसका नॉइज कुछ इस तरह से आ रहा है और ऑडियो क्वालिटी कुछ इस तरीके से आ रहा है और आप सुन सकते हैं। और ऑडियो क्वालिटी थोड़ा मुझे तो बेहतर लगा। इंडोर में जब हम शूट किए, उसका रिकॉर्ड किए थे तो अच्छा ही लगा था। और अभी आउटडोर का नॉइज कुछ इस तरीके से कुछ ऑडियो आपको सुनने को मिल रहा होगा। और माइक भी हमने ज़्यादा दूर नहीं किया है, मुंह के पास में ही रखा है और इसका ऑडियो क्वालिटी कुछ इस तरीके से। अभी हम थोड़ा चुप शांत हो जाते हैं और यहाँ का नॉइज को हम रिकॉर्ड करने की कोशिश करें, कितना इसका नॉइज आ रहा है कि नहीं। फाइनली गाइज मुझे 3 बार दबाने के बाद जो ऑडियो क्वालिटी मुझे बेहतर लगा और काफ़ी अच्छा लगा। ये 3 बार दबाने के बाद जो इसका ऑडियो क्वालिटी है बहुत अच्छा ही लगा। और आपको कैसा लगा थोड़ा ज़रूर कमेंट करके बताना। मुझे तो बहुत अच्छा ही लगा। और ये था कुछ ऑडियो टेस्ट का, इस ग्राइनरो माइक का ऑडियो टेस्ट।